Shivam Sabhaitam Savadhutam Parijasahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Pada Sahagana Lalita Sirishakhanditamscha Madhyanati Nirandhasya Jnanjana Shalakaya Chakshuro Militam Jena Tasmai Shri Guruve Namaha Namayam Vishnupadaya Radhikaya Priyatmane Shishimad Bhakti Vedanta Narayana Iti Namine Shri Krishna Lila Kathane Sudaksham Odarya Madhujaruna Shriyuktam Varambarinya Purusham Mahantam Narayanam Tam Siyasanamami Tridandinam Bhakta Siromanim Chal Shri Krishna Bhaktachatatayikarve Chaitanya Lilamrita Sarasaram Narayanam Tam Satatam Prapade Namayo Vishupadaya Acharya Simharupine Shishimad Bhakti Pragyanam Keshava Intinamine Ati Mata Charitraya Swastinanascha Bhaline Jiva Dukhe Sadantaya Shinama Prema Daine Namayam Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shimati Bhakti Vedanta Swami Nityanamine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschatreshatavine Namayam Vishupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shishimad Bhakti Siddhanta Saraswati Tinamine Shiva Shabhanavi Devi Daitaya Kribhavate Krishna Sambandha Vijnana Daine Prabhane Namaha Madhujala Premadhyaya Shirupanuga Bhaktida Shri Gaura Kuruna Shakti Vigrahaya Namaste Namaste Gauravani Shri Murtaya Vinyataye Ruparuga Virudhava Siddhanta Vantaharine Mokaura Kishoraya Sasarvaragya Murtaye Vipralambara Sambode Padamujaya Tenamaha Namo Bhakti Vinodaya Sachirananda Navine Gaura Shakti Swarupaya Ruparuga Varayate Gaura Vibhava Bhumestam Nile Sansajana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Shri Jagannathaya Tenamaha Vancha Kalpataru Bhyascha Kripa Sindhu Bhayavacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Mahavajnaya Krishna Prema Pradayate
Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurati Se Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dino Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaste. Tanta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Jayatam Saratatanga Mama Mandyamatai Gati Masava Svapatam Bhajo Shri Radha Madanamuhano Vyarvitaranya kalpadrunamha Shiradnagara sinhasnaso Shishiradha shiragovindadevam Preshtaraghi siryomarvasmarami Shimarya sarasarambhi Vamsivata tatastita Kashambeno swanegopi Gopinatha Shri Suna Vrindaya Tulsi Devaya Priyaya Keshavasya Krishna Bhakti Prate Devi Satyavate Namo Namaha Pancha Tattvamakam Krishnam Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhaktasaktakam Bala Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasai Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Page 360, Gurudev Kripa Karke. Good day.
Thank you.
page 44, Ei Bara Karuna Karo. Thank you.
Prajaya Jaya Deva Hare Jaya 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 Jagannatha Hare Jaya Jaya Deva Hare Jaya Jagannatha Hare Radhe Krishna Govinda Gopal Nanda Lal Jai Yashoda सबसे जो बढ़िया है भागवत में बताया बोले मधुरम मधुरम मंगलम मंगलानाम सकल निगमबली सत्फल चित स्वरूपम कर जगत में सबसे जो मधुर है जगत में सबसे जो मीठा है जगत में सबसे जो मंगलदायक है भगवान का नाम इससे मंगल जगत में कुछ हो ही नहीं अगर ये साल का पहला दिन अगर भगवान के नाम से जीते हैं ना देखना पूरा तुम्हारी साल मंगल मंगल में इसलिए बोले मंगल भवन अमंगल हरि भगवान का जो नाम है जीवन का सारे अमंगल को दूर कर देता है जीवन में
है, एक समय एक ये साइंटिस्ट की रिसर्च किया है, बोले भैया क्यों कहते हैं भगवान का नाम मधुर मधुर है, और शंकर जी को देखो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं महामंत्र जय जप तमहेशा काशी मुकती है तो उपदेशा। शंकर जी बोले पंचमुख राम नाम गान त्रिपुरन, शंकर जी पंचमुख में हर समय ये हरे कृष्ण बोलो सबके साथ, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। इसलिए शंकर जी ये पंचमुख में भगवान के नाम जप करते हैं। अब हनुमान जी को देखो बोले सो मेरी पवन सोत पो आपन ब स करे राख राम। इसलिए हनुमान जी को देखो हर समय क्या करते हैं, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। इसलिए श्री हनुमान जी भी सारा दिन भगवान का नाम जप करते हैं, और नाम जप करते करते आपन बस करे राखे रामो, भगवान को वशीभूत करते हनुमान जी केवल भगवान के नाम जप करते करते। कहते श्री गणेश जी गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं बोले माही माजा सो जान गन राओ प्रथम पूजियत नाम प्रभाव। देखना सबसे पहले गणेश जी की पूजा करते हैं, क्यों कारण क्या, गणेश जी सबसे पहले कितना विघ्न विनाशन श्री गणेश जी है, सारे विघ्न को दूर करते हैं। बोले भैया कहाँ से सारे विघ्न को दूर करते, कहाँ से ये शक्ति मिली, गोस्वामी जी कहते हैं महिमा जासु जान गन राओ। इसलिए श्री गणेश जी केवल भगवान के नाम की प्रभाव से जगत का सारे अमंगल को ये दूर करते हैं, और सबसे पहले इनकी पूजा होती है। कहते भैया देवी को हम इतना क्यों पूजा करते हैं, घर घर में माता देवी को इतना पूजा क्यों करते हैं। एक दिन एक समय माता देवी शंकर जी से प्रश्न करती, बोले प्रभु किसकी नाम जप करनी चाहिए, किसकी पूजा करनी चाहिए। शंकर जी कहते हैं बोले राम रामेति रमेति रम रमी मनोरमी सहस्र नाम विस्तुल्यम श्री राम नाम बरानने। मैया पार्वती बड़ी सुंदरी थी, है वो मृग नहीं, बड़ी सुंदरी मैया पार्वती। कहते हे सुंदरी पार्वती जो भगवान का जो राम का नाम है बड़ा मीठा नाम है, बोले सहस्र नाम विस्तुल्यम श्री राम नाम बरानने, अगर कोई 1000 विष्णु का नाम जप करे जो उसको फल प्राप्त होगा, एक बार श्री राम का, एक बार श्री राम का नाम लेने पर वही फल प्राप्त होगा। तब से माता पार्वती क्या करती हैं, आप देखना माता पार्वती की 8 हाथों में एक हाथ में देखोगे तो माला है। भैया पार्वती भी दिन भर प्रभु के नाम जप करती हैं। अब सरस्वती को देखना उनकी 4 हाथ में देखना एक माला है। अब ब्रह्मा जी को देखना उसका भी 4 हाथ में देखोगे तो माला है, एक माला है। समझो ये विश्व ब्रह्मांड जो चल रहा है वो भगवान की नाम की प्रभाव से, ये विश्व ब्रह्मांड केवल भगवत नाम की प्रभाव से दुनिया चलता है। इसलिए एक भजन हिंदी में है, उसमें कहते भैया ये माला को कौन जप कर सकता है, ये माला कौन जप कर सकता है, बोले सब नहीं जप कर सकते हैं। बोले कौन जप कर सकता है, बोले राम नाम की माला जपेगा कोई दिल वाला। अब समझ रहे हो, बोले राम नाम की माला जपेगा कोई दिल वाला। बोले जिसके दिल बहुत बड़ा है ना वही भगवत नाम को वही जप कर सकते, सब नहीं जप कर सकते हैं। नहीं तो हम लोग सोचते हैं ना अरे गला में अगर कंठी पहन लिया, अगर कोई तिलक लगा दिया तो क्या तुम बाबा जी हो गए हो, तो क्या साधु हो गए हो, ये गले में क्या कंठी माला और क्या भगवान की माला क्या जप कर रहे हो, क्या तुमने साधु हो गए हो।
कभी-कभी हम सोचते हैं ना, लोग हमें इंसल्ट करेंगे, क्या कंठी माला तिलक तुमने पहन लिया। इसलिए यहाँ पर कहते भैया, राम नाम की माला, कृष्ण नाम की माला, जपेगा कोई दिल वाला। बोले माला जपी थी पार्वती माने, मिल गया डंबरू वाला, जपेगा कोई दिल वाला। कहते माता पार्वती ने ये माला जप करती, इसलिए तो उनको कौन मिल गया? बोले डंबरू वाला। कौन है? श्री शंकर जी मिले। बोले माला जपी थी जसोदा माने, मिल गया मुरली वाला, जपेगा कोई दिल वाला। इसलिए भगवत नाम को, सब भगवत नाम को जप नहीं कर सकते हैं। जिसका दिल बहुत बड़ा है वही भजन कर सकते हैं, वही भगवान की माला को वही जप कर सकते हैं। सब भगवत माला को सभी जप नहीं कर सकते हैं। इसलिए एक बार हाथ उठा कर बोलो, सब के सोरे जो चैंटिंग, बोले हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। इसलिए साल की शुरुआत है, अगर प्रभु का नाम से अगर शुरुआत करोगे ना, देखना पूरा साल तुम्हारी बढ़िया बढ़िया एकदम चकाचक आनंद आनंद जाएगा, ठीक है ना? फिर पीछे पीछे बोलो, बोले हरे कृष्ण हरे, ताली बजाते हुए देखो, ताली बजाने, क्योंकि ताली बजाने पर जो भाग्य रेखा बदल जाती है। अगर उल्टा पुलटा कुछ है ना एक साल में, अगर कोई उल्टा पुलटा अगर तुम्हारे लाइन इफ सम रंग यूर लाइफ इफ यू चैंटिंग होली नाम क्लापिंग देन यू आर ऑल रंग लाइन मेक यू बिकम ओके। सो एवरीबडी चैंटिंग ऑल्सो क्लापिंग, ठीक है? बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण बोलो कृष्ण कृष्ण हरे हरे। Yeah.
गौर मन से हरी Secondly, I also pay my unlimited dandavats to the lotus feet of all Vishnupada, Asatrasata, Sisvara, Bhaktivedanta, Padmanabha. And also to the divine lotus feet of all Vishnupada, Asatrasata, Sisvara, Bhaktivedanta, Sridhar Maharaj, who is mercifully present here. And also to the divine lotus feet of Nichalila Paramahamsa Brihacharya, Asatrasata, Sisvara, Bhaktivedanta, Narayana Vishwami Maharaj. To all the gurus in our Rupa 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 Rupa, to all the Vaishnavas, Vaishnavis, and also my pranam to all the respective guests who came here today, the first day of 2019, to start the year in a very auspicious way. Yesterday, we have celebrated a new year. And this new year, if you see around you, you will see that people are actually wanting to have this happiness, gelukkig, New Year. That is what we actually wish for each other. To be happy. To be the day, for the day that every day will be auspicious for us. That is how we start our year. For each other, to be happy. The thing is that if you see the dealings, because the words are coming out from our mouth, but our dealings, how we actually try to get this happiness, this auspiciousness, this shant, is actually totally against that, what we are actually saying. If you see around us yesterday, everyone was drunk, was doing actually very things what totally is nothing to do with happiness. It's actually trying to open the gate of the lower planets, Narak. But we want to become happy. But we are doing different things. What is actually nothing to do with it. That's why we are living in a life, in a year, and we are trying to start in a good way. But we see that also many tears and many obstacles are coming in our life. And we cannot understand why is happening this? Why does it happen? Why this certain events are happening in my life? Because I want happiness. I'm searching for happiness. But I'm getting also sadness. That is because we don't know how to live our life where auspiciousness is truly our goal. The Bhagavad Gita is explaining, Sri Krishna is coming from Goloka Vrindavan to this earth planet to show us
what real happiness is about. That real happiness has to do everything when we put Him central in our life. When we turn our backs to the Lord, then inauspiciousness is coming in our life. Problems are coming in our life. Growth, jealousy, everything is coming in my heart. Because everything is considered of me, myself, and I. How can I become happy? How everything is enjoyable for my senses? And how can I be more prominent for everyone? That's the deal of this Kali Yuga, this material world. But Krishna is showing, no. Try to connect everything to me. That is what he's saying. And when we try to learn this path of bhakti, how we have to implement and how we have to have a lifestyle where auspiciousness and happiness is waiting for us, then we are actually starting to understand what is life about. That's why it is said, Om Jnanati Mirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurum Militam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha. We have been born in a deep dwellness of darkness, without any knowledge what this world is about, how to become happy, how to become really true human beings. That's why Chaksu, the sadhus are coming, Sri Krishna is coming. Yes, to open our eyes with a torchlight of knowledge, of Gyan. That's why we are praying and we are offering pranam unto Sri Guru. We start with this mantra always. Remember that actually, what are we doing actually? What kind of knowledge and what kind of consciousness I have now? And how, what kind of dealings I'm doing in my life? We have to correct ourselves if we want change. There was one quote, does anyone wants change? Everyone puts his hands up. Yes. But then the second question came, do you want to change? Oh, no. You see? Everyone wants something to change in their life. But if it comes to ourselves, we don't want to change. Because our habits are the same. I want to continue with my dealings and how I deal. You see, that's the problem. That's why Sri Krishna has given us a part of self-realization. Self-realization, what is only focused on myself. Because that's why we are chanting with this finger out of the big bag. Because this is pointing of towards everyone. But three fingers are showing to me. How can I change my life in a better way? How can I change in a way that everyone has got also the benefit of it? My surrounding, my family, and everyone who is actually associated with me. How can I be that person that if one comes to contact with me, this person will get a good association? See, but for that, we have to know what is the qualities. What is the qualities what we have to have, what we have to wish for the new year? It has everything to do with Vaishnavism, actually. Vaishnavism is the one who is surrendering himself unto Vishnu, unto Krishna, unto Narayan. You see? That is Vaishnavism. Yeah. But actually, the surrenderness has got different limbs. And we have to know what is surrenderness. Anya Kulisa, Kulinyasa, Virginam. Sorry? Anukayasa Sankalpa, Pratikulya, Virginam. They say Anukul. Anukul means
everything what is favorable for me, What is favorable for me to establish my relationship with the Lord, I have to embrace. Pratikuju akoyinam virginam. What we have, what is not good for me? What is not good for me? Everything what is a big obstacle to my relationship with the Lord, I have to reject. That is the first two things what is necessary. When we do not do this, when we not organize our life, what I'm doing daily, what is favorable for my relationship with the Lord, and what I'm doing, what is actually totally abominable. You see, it's very personal actually. You can take it very personal. That is what is when it starts. If we do not, if we are not conscious of these dealings, then we're just doing something. We are just doing something and we are hoping that it will come. One way I will reach the Lord, but it's not going, never going to happen. Many hundred thousands of lifetimes you can go. But if we do not apply this kind of dealings in our life, the Lord will not take us seriously. You see, it's a commitment. If you have a relationship with someone, if you start a relationship with someone, there has to be some commitment, some exclusive commitment. It's normal. We expect that from our partner, from everyone. But the Lord is where sambandha relationship is coming from. Can you imagine that He is also very strict in His commitment? Who is willing to commit with me? Who is willing for me, for my sake, to give up every other things what is actually not related to me? Who can do that? Then His darshan will come to us. Oh, that is someone, this soul is very serious now. And then what will He do? Rakshasi viswaso. He will protect us in everything. Sarva dharma paricharya mam ekam sarva raja aham tum sarva papibhyo mokshayati ma suchaha. If you surrender unto me, Arjun, everyone, then I will protect you from all the calamities, from all your pap, all your sinful activities. I will destroy everything for you. Have faith in me. Have faith in my words. I am the most powerful personality. In every creation, I am the personality. If I can say so, my words are always true. If you just surrender, Arjun, you just surrender unto me, and you will see how I can protect you in every way. You see? So, we have to know what is atmanishyapati, what is surrenderness. Surrenderness is very important, because that is everything to do how serious we take the Lord, who is always situated in our heart, who never lets have not to the, till the day 2019, He never let us go in his, from His sight, because He's always there as the Paramatma in our heart. He's always watching us. Now He's also watching. What is going on in your heart? I'm telling something. What is going in your heart? The Lord is very nearby. And He's seeing how sincere you are. And then from there He's giving kripa. And what is this kripa? Giving sadhu sangha. Giving that association that is the root cause to create, to get devotion for Him. Krishna bhakti janma mula hai sadhu sangha. The root cause of Krishna prema, to get love for Krishna, devotion in the highest degree, is to associate with that person who also got the same love for Him. From Him, we have to learn. Sadhanuti sadhyati cha Krishna prema iti sadhu. The one who is very expert in doing his sadhana, daily practicing, and who knows what is his sadhya, the ultimate goal, because that is also important.
Some people can do his sadhana but doesn't know their ultimate goal. But he knows his sadhana, and what is that? Krishna prema. For that kind of sadhu, iti sadhu. That is the definition, one of the definitions for the sadhu we have to hear. We have to learn and we have to apply. That's why it is also said many, many things, many, many ways the scriptures are showing us how to enter in this path of bhakti. Utsahat, nishya, dharyat, tat tat karma, pravartana, sangha, tyaga, sattva, vritti, sattva, bhakti, vinashati. It is said that we have to be very enthusiastic. Don't let this enthusiastic feeling that you are, that you came on this path of bhakti, you got so much knowledge, go in waste. Try to have this enthusiastic to come to sadhana. Although maybe our mind is telling, oh, I'm too lazy today, or I'm too busy with other things. No, there is no reason that we cannot come to sadhana. And when sadhus are coming, actually Krishna is coming. That is the sign that Krishna is entering in our life. You can imagine when Krishna is coming to us and we say, oh Krishna, I don't have time today. Too much business, I have to do this, I have to do that. Maybe next year. Can you do that to Krishna? No. He will not come in our life anymore. But the sadhus are more merciful. What is the reason why he is not coming in our fashion? Why is Krishna not coming in our fashion? Because we have this neglected attitude towards him. When we want to do something, when we don't, we actually turn our back. But the sadhus are more merciful than Krishna himself. That's why he's sending his sadhu. Because the sadhu is dealing. If you come to his lecture, it's good. If you do not come, it's also good. But the next day when you come, he will still give you the gratitude mercy. That is karunaka. That is the merciful behavior of a sadhu. He always wants to give mercy to everyone. So all this fallen soul can come back to his father, the real father. That's why we start this seminar every year, this year with a masterclass. Now several years we are doing that. Because this is the start of our year. Western year, because in Vedic system there's a different day which the new year's begin, but okay, we are living in the West. So okay, this is our beginning of a year. But anyhow, now we have to start, leave everything behind us. What we have done, what kind of things, abominable things that we did, all this sadness and obstacles, let it be for what it is. We are getting a new day, a new year. For what? To surrender, the opportunity to surrender unto the Lord. How many years will we get? Who can tell me? Maybe this is my last year. Who can tell? Maybe it's my last day. Maybe my last hour. Who can tell? That is consciousness. If you know about this, that my life can end anytime, then we have to be very serious. This year is not there, Surya is not coming up to enjoy in this material world. Because that is what all this hawks and dogs and every animal is doing. We've got a human life with our buddhi, with our intelligence, to surrender unto him. This is our opportunity. And this, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj told, don't think you come in this path and think, oh, now I will get guaranteed that our next life I will get a human birth. Don't think that then. Because you're coming on this path, Krishna is giving you everything, but you are not taking it seriously. Many, many lifetime Baba. Maybe you have to go in different species. In hundreds, thousands of lifetimes, you will get this opportunity to get sadhu sloka. It's not easy. You see? Because if the Lord is showing mercy and you are neglecting, then he feels more neglected. You see? That's why. Be serious. Take this year as a year where I can advance in my spiritual life. Everything is
secondary relation. How can I take this opportunity to advance in the spiritual life? That has to be our main ambition. And you will see, if you make advance in your spiritual life, everything Krishna is arranging for you. Krishna is arranging automatically for you. But you have to have faith in him. Have to have strong faith in him. Like he's in his words. That's why I'm praying today that this year will be a very good year for us and everyone. And that this year, Krishna may shower his mercy continuously towards us. Guide us. That the sadhus will come as often as possible to give us and show us the way. And that end of the year, maybe I can be more in progression than where I'm standing now. Let it be the ambition for this year, and let it be the most important agenda in our points in our agenda. If we do that, we will see how happy, how auspicious, and how many good things will come in our life. That is the formula. So I thank you all for coming, and I want to hear today also from my Siksha Gurudeva, who is also the reason I'm standing here. I told this many times, that because my Siksha, my beloved Guru Maharaj, he gave me the instruction, close to instruction, to start this kind of seminars, to start preaching. Although I didn't want to, I felt that I was not qualified, still he grabbed my hand and he put me here. And because of him, I came to know you all. So that's why I'm feeling very gratitude coming in my heart when I see Maharaj every time coming to preach here. Because of his mercy, you all came. Truly, this is truth. His mercy, his instruction, I just follow. And I'm feeling always protected when Maharaj is coming. When I just follow his instruction, everything is very good. When I neglect his instruction, many other things will come in my life. I've experienced this personally. What is Maharaj saying from his mouth? What he's wishing? Everything is coming true. That's the power of a Vaishnava. You see? And how we can come to Krishna Loka? I'm telling you one secret. One big secret. When Vaishnavas are leaving this world, he is always thinking of his dear disciples. You see? And because of this, all the disciples who are still in this material world, he always tries to send other Vaishnavas to get him where he is. When we don't have any sambandha with him, when he goes to Aprakat, he will also forget us. That's why Sadhu Sangha is not only hearing, it's trying to have a relationship with him. Because he's got the key of the spiritual world. And better you come become good friends with him. Because then he will always never leave us. And always will guide us. Try to understand this very secret. That the sadhu is not only there to speak nice words. He's got the key in his hands for the spiritual world. So try to be always connected with him. One chakal patro his chakipas in the journey. Om Jnanikabira Amtasya Jnana Anjana Salakaya Chaksur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Nama Radha Karavachita Pallava Vallarike राधा पदांग विलस मधुरा स्थलीके राधांग जसमुखम खंगांग बलीके राधा विहार विभिने रमतांग मनोमे
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadhi Gaur Bhakta Vrinda Balahari Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Balahari Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Is where Abulam is Amis on the Abulam Sri Sri Madhu Bhakti Sriru Siddhanti Goswami Maharaj ke Charna Kamal mein Ananda Kuti Sashtanga Dandavat Pranam Karta Hoon Tat Pashchat Mere Sikhya Guru Pad Padma Nitalila Prabhishnu Vishnu Pad Ashtodara Sadasri Sri Sri Madhu Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj ke Charna Saraj mein Shraddha Pushpanjali Arpan Karta Hoon Upasthit Vaishnav Vaishnavi माता पिता भाई बहन सभी को मैं यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ हरे कृष्ण हाँ आप लोग आप सभी को मैं स्वागत करता हूँ क्योंकि हैप्पी न्यू ईयर से ना ये नया साल के लिए आपका हम सबके सब आपका हम स्वागत करते हैं देखो हम लोग बड़ी इंतजार करते हैं साल में कब एक नया साल आएगा एक साल से हम इंतजार करते हैं जब नया साल आए हम लोग बड़े धूमधाम से उत्सव भी मनाते हैं हैं लेकिन जो हैप्पी न्यू ईयर से आता है आती है दल भैया ये बताओ कौन सा नए जो नया साल का आ गई लेकिन हमारा जीवन में भी क्या कोई परिवर्तन है क्या हमें कोई नई कार मिला है ना हमें कोई नई घर मिला है ना हमारा कोई नया दुकान ना नया मकान हुआ है लेकिन रोज जो खाते थे वही खा रहे जिस घर में रहते थे उसी घर में रह रहे हैं जो करते थे वही करते हैं सूर्य पूर्व दिशा में उदय होते हैं वो रोज उसी दिशा में उदय हो रहे हैं सूर्य पश्चिम दिशा में अस्त होते हैं रोज अस्त हो रहे हैं अभी प्रश्न है फिर भैया आप कहते हैं हैप्पी न्यू ईयर से लिया कौन सा न्यू ईयर सर हमारा जीवन में क्या ले आई चीज आई है कोई चीज आई है हाँ देखो ये जो हैप्पी न्यू ईयर है कहते हैं जीव का एक स्वाभाविक एक नेचर है क्या नेचर है हर समय वो नया चीज को ढूंढता है हर समय हम नई चीज को ढूंढते हैं नई चीज को ढूंढते हैं बोले भैया क्यों नई चीज को ढूंढते हैं कारण क्या है बोले कारण ही हमारा जो मूल सोर्स है वो भगवान है कृष्ण है जिसको वेद में बताया रस वैस रसम झवायाम लब्ध्वा आनंद भवती कहते कृष्ण कौन है बोले ये पूर्ण रस स्वरूप है जिसको वेद कहता है आनंदमय ब्रह्म जो ब्रह्म है वो आनंद स्वरूप ये ब्रह्म है इसलिए भागवत कहता है पूर्ण ब्रह्म सनातनम कृष्ण कौन है ये पूर्ण ब्रह्म सनातन है होने का नाते हम सबके सब भगवान की संतान है संतान होने का नाते चूंकि भगवान आनंद स्वरूप है भगवान रस स्वरूप है भगवान प्रेम स्वरूप है इसलिए हमारी नेचर में भी वही चीज विद्यमान है इसलिए हर समय आनंद की खोज में सुख की खोज में हर समय हम लगे पड़े हुए हैं लेकिन प्रश्न है भैया हमें ये चीज क्यों नहीं मिलता है इसलिए श्री ब्रह्म सूत्र कहता है अथातो ब्रह्म जिज्ञासा यही सही ये ब्रह्म सूत्र शुरुआत होता है कहते इसमें तीन वार आता है बोले अतः अतः ब्रह्म जिज्ञासा बोले अतः मतलब क्या है कहते हम जीवन में सबके सब सुख ढूंढते हैं सबके सब जीवन में आनंद ही ढूंढते हैं
लेकिन वो आनंद घर क्यों नहीं मिलती? बोले कारण है, जहाँ ढूंढने चाहिए हम वहाँ नहीं ढूंढ करके हम उसको गलत जगह पर आनंद ढूंढ रहे हैं। बोले कहाँ ढूंढ रहे? बोले इसी संसार में, इसी माया में, इस संसार में ये आनंद को ढूंढ रहे हैं। श्रील भक्ति वेदांत स्वामी महाराज जो अमेरिका में प्रचार करने के लिए गए, वहां पर सब हिप्पी बन गए थे, वो गंजा पी करके ड्रग्स लेकर के पागल होकर के पड़े रहते थे, हाँ? वो पड़े रहते थे और इनको सरकार किसी तरह से रोक नहीं पा रहा था। एक साथ में किसी दुकान में जब नशा लेने का समय होता था, एक साथ में किसी दुकान में अटैक करते थे और मारपीट करके सारे पैसा पैसा लूट लेते थे और सरकार किसी तरह से उनको रोक नहीं पा रहा था, किसी तरह से रोक नहीं पा रहा था। क्योंकि इसी दुनिया में हम जो आनंद ढूंढते हैं, देखना संसार में आनंद हम सबसे पहले कहाँ ढूंढते हैं? एक लड़का लड़की में और एक लड़की लड़का में, बॉयफ्रेंड गर्ल फ्रेंड से और गर्ल फ्रेंड बॉय फ्रेंड से आनंद ढूंढता है इस जगत में। लेकिन ये शरीर तो टाटी पैसा खून पी, इसमें अब अंदर में क्या चीज का कुछ तो है नहीं, अंदर में ही टाटी पैसा खून पी और कुछ तो है नहीं शरीर में। हम सबसे पहले इसी शरीर में आनंद ढूंढते हैं, इसलिए कहते हैं ना इसी जगत का आनंद कहाँ से शुरू होता है, आई लव यू, कुछ दिन बाद में आई लीव यू, फिर कुछ दिन बाद में आई किल यू, फिर जाकर कोर्ट में चक्कर काटते हैं, कोर्ट में चक्कर काटते हैं। इसलिए कहते हैं पत्नी पहले क्या लगती है, पहले बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, पहले ये चंद्रमुखी, एक तो चंद्र आकाश में और एक चंद्र हमारे पास में, कुछ दिन बाद में चंद्रमुखी बन जाती है सूर्यमुखी, फिर कुछ दिन बाद में फिर ज्वालामुखी, फिर तो लड़ाई झगड़ा अशांति फिर शुरू हो जाता है। इसलिए सबसे पहले हम इसी जगत में इसी शरीर से ही आनंद ढूंढते हैं, लेकिन इस शरीर में आनंद दे नहीं सकता क्योंकि टाटी पैसा खोल पी की एक भंडार अस्कर कुछ है ही नहीं। इसलिए दो दिन बाद में फिर प्रेम नफरत हो जाती है, फिर क्रोध रूप में परिणत होता है, फिर जब इस शरीर से प्रेम नहीं हुआ फिर बोले पीने में, शायद शराब पीने में हमें आनंद मिलेगा, ड्रग्स लेने से हमें आनंद मिलेगा, फिर आनंद ढूंढते हैं ड्रग्स और शराब। ये अमेरिका में ये बात है, लास्ट में उससे भी शांति नहीं मिली, उससे भी शांति नहीं मिली, थोड़ी ये ड्रग्स शराब गंजा ये थोड़ी आनंद देगा। इसलिए जब श्री स्वामी महाराज अमेरिका में गए, उन्होंने ये सब चीज को उन्होंने देखा, देख करके उन्होंने वहां पर एक पेड़ था केवल उसके वृक्षों के नीचे उन्होंने बैठी गई और उन्होंने कुछ भी नहीं बोली, परिकथा भी नहीं बोली। एक मजीरा था एक हाथ में, केवल एक मजीरा था उनके हाथ में स्वामी महाराज की, केवल मजीरा को लेकर के वहीं पर बैठ करके बोले हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा तो कहूँ बोलो तो कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा राम राम हरे
रिसाइट करके हरिनाम किया। देखो हरिनाम में तीन नाम है, हरे कृष्ण और राम, इसमें तीन नाम है। बोले हरे मतलब क्या है? बोले हर ती हरे, भगवान का एक नाम हरि। हरि मतलब है जीवन में जितने हमारे दुख कष्ट क्लेश है सारे दुख कष्ट को जो हर ले, इसलिए उनका नाम हरि। कृष्ण क्री मतलब होता है हमारा मन बड़ा चंचल है, कहीं मन भटकता रहता है, मन स्थिर नहीं, अशांत मन है। लेकिन क्री उच्चारण करो ये जो चंचल मन को जो खींच करके ले आए, जो भटकने नहीं दे, इसलिए क्री। असना मतलब होता है आनंद देना, ये चंचल मन को भटकते हुए मन को जो कंट्रोल करे और जीवन में हमें जो आनंद प्रदान करे। बोले राम मतलब क्या है? बोले सबका हृदय में जो रमण करता है और जीवन में हमें जो आराम दे, जीवन में हमें जो आराम दे, इसलिए इसमें तीन नाम है। आप ये हरिनाम को करो, देखो घर में अशांति अशांति दुख कष्ट है, इसी तरह से हम घर का दुख कष्ट को सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। आपको कहीं जाने का जरूरत नहीं, आप बैठ करके थोड़ी सी घर में चिंतन करो, इधर उधर ज्योतिष प्रतिष पास में नहीं जाने का कोई जरूरत नहीं, जाकर घर में बैठो और हाथ में ताली बजाते हुए पूरा परिवार बैठ जाओ, बैठ करके हरि कीर्तन थोड़ा करना, देखना जितने बड़े से बड़े दुख कष्ट है, जितने बड़े से बड़े बीमारी है, जितने कुछ है, आप भगवान के नाम करके देखो। इसलिए शास्त्र ने बताया इससे बड़ा औषध कुछ नहीं, बोले भव औषध छत्र मनोविरामा, कर ये सबसे बड़ा दवा है भगवान की, नाम रूपी दवा सबसे बड़ा दवा है। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु कहते हैं चेत दर्पण मार्जनम भव महादावाग्नि निर्वापणम श्रेयः कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधु जीवनम आनंदामुदिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृतास्वादनम सर्वात्मस्नपनम परम विजय श्री कृष्ण संकीर्तनम। महापुरुष स्वयं भगवान कह रहे हैं, क्यों हमें पता नहीं भगवान का नाम और भगवान क्या है, हमें पता ही नहीं, इसलिए स्वयं कृष्ण ही बता रहे हैं। बोले भैया अगर मेरे नाम जप करोगे ना तुमको सात चीज मिलेगी, मेरे नाम जप करने से सात सात चीज मिलेगी। बोले पहला चीज क्या मिलेगी? बोले चेत दर्पण मार्जन, तुम्हारे हृदय रूपी जो दर्पण है वो साफ हो जाएगी, एकदम निर्मल हो जाएगी। कपड़े में अगर मैला जम जाए साबुन सोडा से सर्फ से हम उसको साफ कर देते हैं, लेकिन हृदय रूपी जो दर्पण में जो मैला जम गई वो केवल भगवान के नाम कीर्तन के द्वारा ही वो सारे मैला हमारी दूर होगा। इसलिए बोले चेत दर्पण मार्जनम, बोले भव महादावाग्नि निर्वापणम। भव मतलब होता है होना, दावाग्नि मतलब होते हैं साधारण, कहीं अगर आग लग जाए ना हम फायर ब्रिगेड से उसको बुझा सकते हैं, लेकिन अगर जंगल में कहीं आग लगे पानी में ही आग लग जाए भैया जी सहज में बुझने वाले नहीं। उसी तरह हम भी अनादिकाल से भगवान को भूल करके ये 14 ब्रह्मांड और 84 लक्ष योनि में भटक रहे, तन से दुखी, मन से दुखी, परिवार से दुखी, पैसा से दुखी, संसार से दुखी, बीवी से दुखी, बेटा से दुखी, पड़ोसी से दुखी, मन से दुखी, तन से दुखी, दुखी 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 है, इसका आग कैसे बुझेगी? बोले भगवान के नाम कीर्तन से। इसलिए बोले निर्वापणम, निर्वापणम मतलब क्या? जैसे कहीं आग लग गई बुझा दिया, फिर तो आग लगने का चांस है ना, लेकिन अगर हरि कीर्तन करोगे भगवान के नाम जप करोगे फिर कभी भी दो बार संसार में आना ही नहीं पड़ेगा। कृष्ण गीता में कहते हैं जतकत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परम मम, हे अर्जुन जहाँ जाने पर फिर दो बार तुम्हें आना नहीं पड़ेगा। स्थानम प्राप्स्यसि शाश्वतम परम शांति परम आनंदम, केवल मेरे हरि नाम से मिलेगा है। इसलिए एक बार हाथ उठा कर बोलो, बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। और एक बार जोर कर बोलो, बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। इसलिए भव महादावाग्नि निर्वापणम, बोले श्रेय कैरव चंद्रिका वितरणम,
उदाहरण दिया भगवान का नाम कैसे है, बोले ये चंद्रमा जैसे, रात में एक फूल लीली फूल खिलती है, बोले ये चंद्रमा का किरण से ही वो फूल खिलती है। उदाहरण दिया भगवान का जो नाम है कहती है चंद्रमा का किरण है, और हमारा जो हृदय है एक फूल है, लेकिन वो फूल अभी बुझा हुआ है, खिला नहीं। खिला नहीं मतलब क्या, तरह तरह का दुख कष्ट से हम तरह तरह का दुख कष्ट भोग कर रहे हैं, लेकिन अगर हृदय रूपी फूल को खिलाना चाहते मतलब जीवन में अगर आनंद पाना चाहते हो, क्या करो, भगवान की नाम जप करो, प्रभु का नाम जप से। इसलिए शंकर बता रहे थे ना, शंकर दिन भर प्रभु का नाम जप करते हैं, हनुमान दिन भर प्रभु का नाम जप करते हैं, माता देवी के हाथ में देखना माला दिन भर माला जप करती है, गणेश जी दिन भर नाम जप करते हैं, प्रहलाद ध्रुव दिन भर नाम ही जप करते हैं। ये जगत में उसको उतना ही प्रतिष्ठा, उतना ही जगत में जस है जो जितना भगवान के नाम जप करते हैं। इसलिए बोले हृदय रूपी कुमुद भर खेल जाएगी मतलब आनंद में भरपूर हो जाओगे, और विद्या बधु जीवनम, बोले विद्या रूपी जो बधु का जीवन क्या है, बोले भगवान का नाम, बोले मतलब क्या है, बोले मतलब है कोई एमए, कोई पीएचडी, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर है, कोई तरह तरह का हम लोग डिग्री प्राप्त करते हैं, बोले भैया ये विद्या का जीवन स्वरूप क्या है, बोले भगवान का नाम। मतलब है अगर हमने सारे लेखा पढ़ा सीख करके अगर भगवान के नाम में तुम्हारी रुचि नहीं हुई, सब जीरो है तुम्हारी, सारे लिखाई पढ़ाई तुम्हारी जीरो है। इसलिए मरते समय यही बोलते बोलते ले जाएंगे, राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोल गत्य है, सब कोई बात झूठा है। हम लोग तो सूर्य नाम से आए, देखना मरते समय कंधे पर जब ले जाते यही बोलते हैं, बोले बेटा जितने प्रभु का नाम जप किया ना वही जा रहे हैं, और तुमने जितना डिग्री फिग्री लिखाई पढ़ाई की सब यहीं पर रह रहे हैं, यहाँ से तेरे साथ में कोई डिग्री नहीं जाती है। देखो मैं अक्सर करके कथा सुनाता हूँ, बोले एक समय कुछ लड़के लोग नदी पार कर रहे थे नाव में बैठे करके, अब लोग सूरीनाम के होएगी जो नाव चलाने वाले साधारण लोग होते हैं, अभी वो नाव में कोई पीएचडी, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर है, कोई सीए किए होंगे, अभी वो नदी पार कर रहे थे नाव में बैठ करके, अभी जो बीच नदी, नदी बड़ी लंबी चौड़ी थी, जब बीच नदी में नाव आ गई, जो सीए कर रहा था वो नाव वाले से पूछ रहा है, बोले भैया चार्ट अकाउंट के बारे में तेरे कुछ पता है, बोले भैया वो क्या चीज होता है, बोले तो नाव चलाते हो, बोले भैया हम तो नाव चला कर दो पैसा कमा करके पेट पालता हूँ, मेरे को तो कुछ पता नहीं, बोले तुम्हारा तो 25% जीवन यूजलेस बेकार हो गया। नाव और थोड़ी दूर गया जो उसमें इंजीनियर था, नाव वाले से पूछा तुम इंजीनियर के बारे में तेरे कुछ पता, बोले इंजीनियर क्या होता है, बोले नहीं जानते, बोले नहीं, बोले तुम्हारा तो 50% जीवन गया बेकार ही। और थोड़ी दूर गया जो डॉक्टरेटी कर रहा था, बोले डॉक्टर के बारे में तेरे को कुछ पता, बोले डॉक्टर ने क्या होता है, बोले पता नहीं, बोले नहीं, बोले तुम्हारा तो 75% जीवन यूजलेस। देखते देखते जब बीच दरिया में नाव पहुंची, नाव में एक छेद हो गया और नाव में तो पानी घुसना शुरू हो गया, नदी बड़ी लंबी चौड़ी, उसने देखा था नाव डूबने वाला, नाव वाले ने पूछा तैरना आता है तुम लोगों को, बोले तैरना क्या चीज होता है, बोले तैरना नहीं जानते हो, बोले मेरा तो 75% जीवन यूजलेस गया था, तुम्हारी अभी 100% जीवन डूब जाएगा। अब उसको तो तैरना आता था ना, वो छलांग लगाया नदी पार हो गया, जो सीए और एमए पीएचडी डॉक्टर ना सब कैसे डूब कर खत्म हो गए। इसलिए गुरुदेव कहते थे भैया हम भी जगत में बड़ी बड़ी डिग्रियां हमें भी मिल गया, हम भी बहुत लिखे पढ़े सीख गए, लेकिन भैया अंतिम समय आएगा तो श्री चैतन्य महाप्रभु कहते हैं जब ये शरीर छूटेगा ये जगत का कोई भी डिग्री तुम्हारे साथ में जाने वाले नहीं, सारे डिग्री तुम्हारी यहीं रह जाएगी, केवल एक डिग्री साथ में चलेगी भगवान की भक्ति का डिग्री, भगवान की नाम केवल साथ में चलेगा। इसलिए मीरा कहती है पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वास्तो अमोल कर श्री मेरे सदा गुरु, वास्तो अमोल
जानते होंगे इसलिए मीरा कहती है अंतिम समय में जितने हम भगवान की भक्ति करते हैं वही धन जाती है और जगत में सारे धन ही रह जाती है। बोले भैया वो धन कैसे? बोले चोर नहीं ले बे, लुटे नहीं जावे, दीन दीन बड़ा दसवा मयो पायो जी मैंने राम रतन तन पायो पायो जी चोर चोरी कर नहीं ले सकता है और लुटने वाले नहीं फूटने वाले नहीं खत्म होने वाले नहीं जो धन केवल बैठती है दीन दीन बढ़त सवाय जो धन केवल बैठती रहती है दोनों धन कभी घटती नहीं है धन। इसलिए पहले मैं आपको सुनाया था जब श्रीमन महाप्रभु को भक्तों लोगों ने निमंत्रण दिया बोले प्रभु आज हमारे घर में आपका प्रसाद भोजन है। भगवान एक चीज शिक्षा देने के लिए कहा देखो मैं सबके घर में भोजन नहीं करता हूँ बल्कि किसको घर में भोजन करेगी प्रभु बोले जो लखपति बनेगा। आज से 5.5 साल पहले लखपति मतलब जिसको घर में 1,00,000 स्वर्ण मुद्रा हो 1,00,000 स्वर्ण मोहर जिसको घर में हो उसको घर में मैं भोजन करूंगा। बोले भैया हमारे घर में 100 रुपया भी नहीं 100 रुपया मतलब क्या 100 स्वर्ण मुद्रा हमारे घर में 100 रुपया तक भी नहीं पर हमारे घर में आप क्या खाना नहीं खाएंगे। तो महाप्रभु ने क्या बताया बोले जानते हो असली लखपति कौन है बोले कौन है बोले रोजाना जो 1,00,000 ठाकुर जी के नाम जप करते हैं 1,00,000 ठाकुर जी की जो नाम जप करते हो असली लखपति है हैं वो असली लखपति है। इसलिए देखो हमारे इंडिया में कुछ दिन पहले टीवी में आता था अमिताभ बच्चन का नाम सुने हो जाने अमिताभ बच्चन का नाम सुने होंगे और टीवी में दिखाया करता था करोड़पति कौन बनेगा बोलता था करोड़पति कौन बने कौन करोड़पति बनेगा। इसलिए चैतन्य महाप्रभु कहते हैं भैया लखपति कौन बनेगा अब जब देख लो लखपति कैसे बनेगा जैसे माला है जैसे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे एक मोती सरिता ठीक है फिर दो बार बोल करके दो मोती तीन बार तीन मोती देखो एक आप लोग से जानते हो दो बार बोल देता हूँ कुछ नए बनते हैं हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 16 बार हो गया जब एक बार बोला उसको 16 बार हो गया उसमें 108 मोती हैं जब यहाँ समाप्त हो जाती हैं जैसे यहाँ पर जब समाप्त हो जाए इसको पार नहीं करनी चाहिए इसको ऐसे घुमा देते हैं घुमा करके फिर दूसरे तरफ से करनी चाहिए। अगर 16 माला कर लिया ना हो जाता है 25,000 अगर 64 माला कर लिया तो हो जाता है 1,00,000। ये भगवान खुद कहते हैं तुमने 1,00,000 माला नहीं किया आज तुम्हारे नाम पर बैंक में 1,00,000 रुपया फिक्स डिपोजिट हो गई फिक्स डिपोजिट हो गई। बोले भैया इसको ब्याज कितने मिलेगी इंटरेस्ट कितना मिलेगी मीरा कहती है बोले दीन दीन बड़त सवायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। आज अगर 1,00,000 किया ना कल तुमको 1,25,000 मिलेगी और 4 दिन में 2,00,000 ही रहो 4 दिन में 2,00,000 ही रहो। लेकिन ये जगत का पैसा दुकान मकान घर मकान सब बना करके चले गए बस आंख बंद करते ही सारे वहीं धरा के धरा रह जाएगा एक सुई धागा भी हमारे साथ पर यहाँ से जाएगा नहीं है। इसलिए धन कमाना तो कौन सा धन कमाओ भगवान की नाम रूपी धन कमाओ। इसलिए संतों का कहना है 100 काम छोड़ करके अपना भोजन करो 1,000 काम छोड़ करके अपना काम करो लेकिन करोड़ों काम को पीछे रख करके पहले भजन करो करोड़ों काम को पीछे रख करके अपना भजन पहले करो क्योंकि जो जीवन हमें मिला है ये भगवान राम अयोध्या वासियों को समझा रहे हैं भले साधन था मोमक्ष करे द्वारा पाए न जेई पर लोक सवारा साधन था मोमक्ष
हरे द्वारा भगवान राम अयोध्या वासियों को बैठा करके समझा रहे बोले हे अयोध्या वासियों ये मानव शरीर नहीं ये 84 लाख जन्म के बाद में जो शरीर मिला है ये साधन धाम मतलब किया है ये 84 लाख जन्म में एक ही जीवा भगवान हमें दिया जिस जीवा से केवल कृष्ण कृष्ण राम राम बोल सकते हो और कोई ये कृष्ण कृष्ण राम राम नहीं बोल सकते केवल दो ही हाथ दिए जिससे तुम भगवान की सेवा कर सकते हो दो ही कान दिए जिससे कृष्ण कथा सुन सकते हो एक ही हृदय दिया जिससे प्रभु का स्मरण कर सकते हो दो चरण प्यार दिया जो घर से यहाँ तक सत्संग में आए ये भगवान राम समझा रहे कहते मानव शरीर नहीं ये साधन धाम मोक्ष करे द्वारा ये मानव शरीर में नहीं मुक्ति की दरवाजा पर तुम खड़े हुए हो लेकिन पाए न जई पर लोक सवार लेकिन ये जीवन पा करके जो भगवान के भजन ने किया फिर तो दूसरे जीवन में फिर तो जन्म जन्मांतर के तुम भटकते रहोगे संसार में फिर संसार से उद्धार नहीं होगा इसलिए भगवान राम कहते हैं जीवन रहते रहते क्या करो बोले हरे कृष्ण सबके सब बोलो एवरीबॉडी भगवान का जो नाम है सारे लिखाई पढ़ाई करने का सार्थकता तभी जब भगवान के नाम में तुम्हारी रुचि हो गई और कहते प्रतिपदम पूर्णामृत आस्वादन हैं कहते ये जगत में हर आनंद को देखना घटती है कोई भी आनंद संसार में देखोगे बढ़ती नहीं हर आनंद को देखना घटी नहीं संसार में सारे आनंद को नया घर बनाया कुछ दिन नया नहीं बाद में पुरानी हो जाता है नया गाड़ी बनाए कुछ दिन बाद अच्छी देख पुरानी लग जाती है हैं इसलिए जगत का हर आनंद को देखना घटती एक रसगुल्ला खिलाओ हैं एक केक खिलाओ केक से बहुत बहुत बढ़िया दूसरा काम ठीक है तीसरा पहले ठीक है तो चौथे बोले और नहीं अगर चौथा खा लिया ना पंचमा खाओ तो उल्टी हो जाएगी वो उल्टी हो जाएगी जगत में कोई भी आप चीज देखना हर चीज धीरे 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 हर आनंद जगत में वो घटती रहती है लेकिन भगवान का जो नाम है कभी आनंद घटेगी नहीं वृंदावन हमारे जो बड़े गुरु जी थे भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज हैं आप देखना दिन में 2-2 लाख हरिनाम करते थे 2-2 लाख हरिनाम करते इस जगत में बढ़िया से बढ़िया कोई सिनेमा आ जाए एक बार दो देख लो कैसे अरे क्या बढ़िया है दो बार देखो बोले ठीक है तीसरा बार देख लोगे ना अरे चौथा बार बैठ कर देख भी नहीं सकते उस सिनेमा में कोई भी जगत में हर चीज को देख लो धीरे धीरे हर आनंद धीरे धीरे घटेगा कोई आनंद जगत में बढ़ेगी नहीं घटेगी नहीं लेकिन भगवान का जो नाम रूपी आनंद है रूप गोस्वामी कहते तुंडे तांडव तुंडावे रूप गोस्वामी कहते भगवान हमें एक ही जीवा क्यों दे दिया करोड़ जीवा क्यों नहीं दिया कृष्ण नाम इतने मीठा इतने मधुर है एक ही जीवा क्यों दे दिया है दो ही कान क्यों दे दिया अर्बुद खरबुद कान क्यों नहीं दिया जो कृष्ण कथा कान में प्रवेश करता है लगता है अमृत गति धारा बरस रही है मृत की धारा बरस रही है इसलिए महाप्रभु कहते हैं भगवान के नाम जप करने पर भगवान की नाम जप करने पर एक दिन ऐसे दिन आएगा जिसमें पूरा आनंद में तुम डूब जाओ जो आनंद में पूरा पूरा तुम डूब जाओगे लेकिन एक समय एक व्यक्ति ने बड़े दुखी होकर सुइसाइड करने जा रहा था बोले क्यों बोले भगवान हमें कुछ ही नहीं दिया अगर सोने में भी हाथ लगाओ तो वो भी मिट्टी हो जाता है भगवान ने हमें कुछ नहीं दिया दुनिया वो जा रहा था सुइसाइड करने के लिए इतने में भगवान ही एक साधु बन करके भगवान आ गए बोले भैया कहाँ जा रहे हो बोले सुइसाइड करने के लिए बोले क्यों बोले भगवान हमें कुछ दिया ही नहीं सोने में भी हाथ लगाओ वो भी मिट्टी हो जाता है भगवान हमें दिया क्या तब भगवान साधु बन करके आए थे बोले भगवान तुम्हें कुछ नहीं दिया बोले कुछ दिए ही नहीं बोले देख बेटा तेरे को मैं 5 लाख यूरो देता हूँ तुम ये हाथ को काट कर दे दो 5 लाख यूरो दे रहा हूँ एक हाथ काट कर तुम दे दोगे बोले कैसे मैं हाथ कैसे काट कर दे दूँ
तो तुम बताए भगवान तेरे कुछ दिया ही नहीं, तुमको भगवान 1-5 लाख रुपया देने पर भी तुम्हें एक हाथ काट कर नहीं दे सकते, भगवान कितना हाथ दे दिया है, 2 हाथ दिया है ना, हिसाब लगाओ कितना हो गया, 5 लाख 5 लाख कितना 10 लाख हो गया। बोले एक काम कर सकते हो, तुमको 1 लाख हीरो देता हूँ, एक अंगुल काट कर दे दो। बोले अंगुल कैसे काट कर दे दूं, बोले अंगुल नहीं दोगे 1 लाख रुपए, बोले नहीं नहीं। बोले भगवान कितना अंगुल दिया हिसाब लगाओ तो, ऊपर में 10 अंगुल नीचे 10 अंगुल कितना हो गया 20 अंगुल हो गया, हिसाब लगाओ कितना लाख हो रहा है। बोले एक काम करोगे, बोले क्या है, बोले एक प्यार मेरे को काट कर दे दोगे तुमको 10 लाख हीरो दे रहा हूँ, एक प्यार काट दोगे, बोले नहीं नहीं कैसे मैं प्यार कैसे काट लू। बोले भगवान तुम्हें कुछ नहीं दिया ना, 10 लाख 10 लाख 20 लाख हो गया ना। बोले एक किडनी मेरे को दे दोगे 50 लाख रुपया मैं किडनी निकाल कर दे दूं, बोले कैसे दे दूं। बोले बेटा तू बता रहे थे भगवान तेरे को कुछ नहीं दिया, अगर ये शरीर को हिसाब करोगे ना, ये शरीर को अगर तुम हिसाब करोगे इतने कीमती है, जिसको भगवान राम कहते हैं, ये जो मानव शरीर बड़े भाग्यमान सतन बाबा सुर दुर्लभ सद ग्रंथ न गाबा, भगवान राम कहते हैं ये मानव शरीर पाने के लिए स्वर्ग के देवता लोग भी ये मानव शरीर पाने के लिए तरसते हैं, तभी उनको ये मानव शरीर नहीं मिलता है, देव दुर्लभ शरीर भगवान दिया है। इसलिए तुम कह रहे हो भगवान तुम्हें कुछ ही नहीं दिया, भगवान हिसाब कर तो पूरा शरीर को कितना हो रहा है। इसलिए गोस्वामी श्री सूरदास जी कहते हैं, देखो ये पद को हिंदी समझते हो, हिंदी कौन कौन समझते हो हाथ उठाओ, हिंदी कौन कौन समझते हो हाथ उठाओ, हिंदी कौन कौन समझते हो। देखो ये सूरदास की पद है, बोले जिनी तनु देही ताही बिसराई कैसे नमक हरामी मो सम को न कुटिल खल कामी। हिंदी समझ गए हो कि नहीं समझ गए हो। बोले जिनी तनु देही, जिसने कृपा करके हमें ये मानव शरीर दिया है, ताही बिसराई, तुमने उसको ही बिसर करके मतलब भूल कर बैठ गए, जिसने तुम्हें ये मानव शरीर दिया। बोले कैसे नमक हरामी, नमक हरामी जानते हो, नमक हरामी, इसलिए कैसे नमक हरामी। बोले मोसम कौन कुटिल खल कामी, मेरे जैसे कुटिल खाल दुष्ट जगत में कौन हो सकता है, जिसने हमें ये मानव शरीर दिया तुम्हें तो उसको ही भूल कर बैठ गया। अगर कोई 100 यूरो हमें अगर जिंदगी में दिया होगा ना विपत्ति में, जिंदगी भर याद करके भैया मेरे विपत्ति में 100 यूरो दिया था उसने, हाँ जिसने तुम्हें ये मानव शरीर जीवन सब कुछ दिया, अब तुम उसको ही भूल कर बैठ गए नहीं। इसलिए भले ही दुनिया को कभी भूल जाओ, क्यों दुनिया तुमको कुछ देने वाले नहीं है। देखो ये जगत में हम सबको कोशिश करते हैं सबकी सेवा करने में, कोशिश करते हैं कि सबको हम सेवा करें, सबको खुश रखें। आप ये बताओ अभी तक दुनिया में आप किसको खुश कर पाए, अपना पति को खुश कर पाए ना, अपना बंधु को खुश कर पाए ना, दुनिया में अभी तक किसको खुश हुए आपके ऊपर में सेवा करते करते, जिंदगी भर सेवा कर थोड़ी सी कोई भूल चुक हो जाएगा ना, बोलेगा तुम मेरे लिए क्या किया, तुम मेरे लिए क्या किए, एकदम झट आंसर आता है जिंदगी भर तुमने की। लेकिन ये दुनिया अद्भुत दुनिया है, दुनिया में किसी को भी खुश तुम नहीं कर सकते हो। लेकिन हमारे कन्हैया को देखो, हमारे कृष्ण को देखो, सुदामा जी ने 2 मिनट चिड़वा दिया, ठाकुर त्रिभुवन का राज्य दे दिया, भगवान की अंगुल कट गई, द्रौपदी थोड़ा साड़ी फाड़ करके ब्रांडेज कर दी। ठाकुर जी सोच रहे हैं इसका ऋणी कम में उतार, कम मेरे को मौका मिले इसकी मैं ऋणी कम में उतार, भगवान सोच रहे हैं। और भरी सभा में जब लाज जा रही थी, कृष्ण स्वयं वस्त्र बन करके प्रकट हुए और सारा शरीर में लपट गए, 10,000 हाथी का ताकत खत्म हो गया, लेकिन 10 गज साड़ी खत्म नहीं हुई है। इसलिए दुनिया देख रहे थे साड़ी की कोई नारी ना, नारी भी थी कोई साड़ी है। इसलिए दुनिया हमें कुछ भी देने वाले नहीं, अगर कोई देने वाले है ना वो अकेले ही देगा, ठाकुर ही हमें देंगे, ठीक है ना। इसलिए संतों का कहना है 100 काम छोड़ करके भजन करो, 1,000 काम छोड़ करके काम करो, और करोड़ों काम कर छोड़ कर क्या करो, बोलो करोड़ों काम छोड़ कर भजन करो, ठीक है ना। इसलिए सवेरे उठ करके नहा धो करके सवेरे अपना तिलक लगा करके सारे काम को पीछे रख लेना,
पीछे रख करके पहले भगवान की आरती उतारो, तुलसी परिक्रमा करो और माला लेकर के हैं, और माला लेकर क्या करो, बैठ करके थोड़ी समय भगवान की माला को जप करो, फिर दिन भर अपना काम करो ना, दिन भर ठाकुर को सेवा मान करके सारे काम करो, पैसा कमाओ, क्यों ठाकुर को ईरो के बगैर जीरो है, इसलिए ईरो के बगैर भगवान की सेवा नहीं होगा, इसलिए इसी भाव से रसोई बनाओ, ठाकुर जी के लिए बना रहे, घर में झाड़ू लगाओ, कहाँ झाड़ू लगा रहे हैं, चलो भगवान की मंदिर में, ठाकुर जी की मंदिर में झाड़ू लगा रहे हैं, इसलिए जो कुछ करो भगवान को सेंटर में रख करके सारे काम अगर हम करेंगे, बस काम ही बन गया। भक्ति कोई कठिन चीज नहीं है, भक्ति सबसे सरल है, सबसे सरल प्रभु का भक्ति, सब कुछ करे, किसको छोड़ने का जरूरत नहीं, लेकिन भगवान को सेवा को साथ में हर चीजों पर जोड़ दो, केवल भक्ति में सेवा में भगवान को केवल जोड़ दो, और कुछ करने का जरूरत नहीं, जो कर रहे हो वही करो, जो खा रहे हो वही खाओ, जो कर रहे हैं वही करो, लेकिन भगवान की भक्ति में ये चीज छोड़ दो। इसलिए ये हैप्पी न्यू ईयर है, हैप्पी न्यू ईयर है, इसलिए तभी जीवन में हैप्पी हो सकते हैं, इसलिए स्वामी महाराज ने हिप्पियों को हैप्पी बना दिया, जो हिप्पी थे ना उनको हैप्पी बना दिया, बोले क्यों, बोले केवल कृष्ण नाम में जुड़ गए, केवल भगवान के नाम में जुड़ गए, भगवान की भक्ति में जुड़ गए। देखो ये जो पेंटिंग आप देख रहे हो ना, ये पेंटिंग जो पेंटिंग आप लोग देख रहे हो, जानते हो ये पहले कोई हिप्पी थे, पहले सब हिप्पी थे, ड्रग्स लेकर के शराब पी करके दिन भर पड़े रहते थे, ये पड़े रहते पागल जैसे पड़े रहते थे, लेकिन स्वामी महाराज केवल वहां पर गए और उन्होंने हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, केवल भगवान के नाम जप किया, केवल इन लोगों ने भगवान के केवल नाम सुन करके, हाँ भगवान के नाम में इतने शक्ति, इतने शक्ति ठाकुर का नाम में, ये सब हिप्पियों को हावी बना दिया और अपनी आप उनकी ड्रग्स छूट गया, गंजा छूट गई, शराब छूट गई, मांस मदिरा सब अपने आप छूट गया, अपने आप। इसलिए आप क्या करो, भगवान की नाम को जप करो, कहना भगवान के नाम जप करने पर भगवान का नाम इतने शक्ति, सारी चीज अपने आप ही छूट जाएगी, सारी चीज अपने आप छूट जाएगी, एक दिन बस भगवान के भक्त बन जाएंगे। इसलिए ये हैप्पी न्यू ईयर है, अगर जीवन में सचमुच से हम हैप्पी बनना चाहते हैं, ये दुनिया की कोई भी वस्तु, लेकिन हमारी एक धारणा है शायद ज्यादा पैसा कमाने पर हैप्पी खुशी हो जाएंगे, भैया रावण जैसे कितना पैसा किसको हो सकता है, सोने की लंका है, सोने की लंका। हम सोचते हैं अगर किसी अच्छी छोरी से शादी कर लेना, किसी सुंदर किसी लड़की से, शायद खुशी हो जाएगी। रावण का पत्नी का नाम था मंदोदरी, आपको पता है मंदोदरी मतलब क्या होता है, मंदोदरी मतलब क्या, मंद मतलब होता है पतली कमर, उदर मतलब जिसका कमर बहुत पतली थी, वो विश्वकर्मा की बेटी थी, विश्वकर्मा आर्किटेक्टर है, उसने उसकी बेटी, उसने सारे सद्गुण दे करके मंदोदरी को उसने बनाया था, इतने सुंदरी। और रावण को तो जहां से सुंदरी मिली स्वर्ग लोक में क्यों नहीं हो, जहां से सुंदरी लड़की मिली, जो जबरदस्ती ला करके उसने शादी किया था, एक से एक सुंदरी उसके पास में पत्नियां थी, हैं बेटा कैसे था, बोले मेघनाद, अब रामायण देखे ना, मेघनाद देखे होंगे, इतने इंद्रजीत ने इंद्र को जीता और इतने प्रताप था, राम को भी लक्ष्मण को नागपास बंधन में बांध दिया, पिता के लिए जीवन को बलिदान दे दिया, उसको पास में इतने ऐश्वर्य, इतने घर दुकान दुकान, बेचैन कोई शांति सुख नहीं था, सारे को सारे लंका बेचैन थे, लेकिन एक व्यक्ति चैन से जीत रहा था, बता सकते कौन चैन से जीत रहा था, कौन बोलो, बाबा सब पंडित बैठे अच्छी बात है, इसलिए केवल वहां पर एक चैन से जी रहा था, एक विभीषण केवल चैन से जी रहा था, बोले क्यों, कारण है भगवान की भक्ति करता था, भगवान की भजन करता था, वही चैन से बेचैन से रह रहे थे। इसलिए शिक्षा देते हैं अगर हम भी चैन में रहना चाहते हैं, अगर बेचैन से नहीं अगर चैन में रहना चाहते तो क्या करो, भगवान की भक्ति करो, भगवान का नाम जप करो, इसी से ही हम जगत में हम चैन में तभी रह सकते हैं, ठीक है ना। एक बार हाथ उठा करके बोलो, बोले हरे कृष्ण हरे
Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Jor Gati Bala Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare देखो आप सबको स्वागत है क्योंकि हैप्पी न्यू ईयर डे में पता नहीं कौन कहां कहां पर अपना दोस्तों के साथ में पार्टी मनाते होंगे लेकिन आप लोगों ने सत्संग में आए हो भगवान की कथा में आए हो इसलिए शंकर जी पार्वती को कहते बोले पार्वती अति हरि कृपा जा परम होई पाप देहि असंकत सोई कौन कह रहे हैं शंकर जी शंकर जी कौन है सत्यम शिवम सुंदर कह रहे हैं किसको पार्वती को पार्वती कौन है जगदम्बा जगत जननी इसलिए शंकर जी कहते पार्वती ये सत्संग में कौन आ सकते हैं बोले वही आ सकते हैं पार्वती अति हरि कृपा जा पर होई भगवान की दो तरह का कृपा एक तो घुमा फिरा करके और एक डायरेक्ट कृपा है शंकर जी कहते पार्वती जिसको ऊपर में भगवान की डायरेक्ट कृपा हो जाए हैं घुमा फिरा करने डायरेक्ट कृपा हो जाए तभी जीवन में ये सत्संग में भगवान कथा में पार्वती तभी आ सकते हैं इसलिए जब हम आ रहे थे ना वहाँ पर देखा कि जो गाड़ी खड़ी हुई और विजय और हमारे शशिकला हम सोच रहे थे शायद आज मुझको कोई नहीं आएगा क्योंकि हैप्पी न्यू ईयर डे ना सब अपना अपना दोस्तों के साथ कहाँ कहाँ घूमने के लिए गए होंगे हाँ लेकिन यहाँ पर देखा कि जो गाड़ी खड़ी बोले लगता है कुछ भक्त लोग आए हैं भक्त लोग यहाँ पर आए इसलिए शंकर जी कहते पार्वती जिसको घर में ठाकुर का विशेष कृपा हो तभी जीवन में ये सत्संग में आ सकते आ पाएंगे लगता है आप सबके ऊपर में है भगवान की कृपा है ठाकुर जी की आशीर्वाद है तभी आप लोगों ने ये संसार के सारे सुख को छोड़ करके आनंद को छोड़ करके आप लोगों ने सत्संग में आए इसलिए हम ठाकुर जी से प्रार्थना करते हैं ठाकुर जी आप सबको ऊपर में कृपा करें ठाकुर जी सबको ऊपर में आशीर्वाद दे आप लोग खूब भजन करो और जीवन में खूब शांति और जीवन में खूब सुख को साथ में अपना जीवन को बिताओ ठीक है अब क्या करें अभी आरती करते ना चलना आरती है लगा आरती है मुझे थरा श्रीमद् भक्ति विद्वान श्रीधर महाराज की जय